नाहूम तीसरा बाब। खूनरेज शहर पर अफसोस, वो झूठ और लूट से बिल्कुल भरा है, वो लूट मार से बाज नहीं आता। सुनो, चाबुक की आवाज और पहियों की खड़खड़ाहट और घोड़ों का कूदना और रथों के हचकोले, देखो सवारों का हमला और तलवारों की चमक और भालों की झलक और मकतूलों के ढेर और लाशों के तोदे, लाशों की इंतहा नहीं, लाशों से ठोकरें खाते हैं। ये उस खूबसूरत जादूगरनी फाशा की बदकारी की कसरत का नतीजा है, क्योंकि वो कौमों को अपनी बदकारी से और घरानों को अपनी जादूगरी से बेचती है। रब अल-अफ़वाज फरमाता है, देख मैं तेरा मुखालिफ हूं और तेरे सामने से तेरा दामन उठा दूंगा और कौमों को तेरी बरहंगी और मुमलकतों को तेरा सितर दिखलाऊंगा और निजासत तुझ पर डालूंगा और तुझे रुस्वा करूंगा, हां तुझे अंगुष्ट नुमा कर दूंगा और जो कोई तुझ पर निगाह करेगा तुझसे भागेगा और कहेगा कि नैनवा वीरान हुआ, इस पर कौन तरस खाएगा? मैं तेरे लिए तसल्ली देने वाले कहां से लाऊं? क्या तू नौ आमून से बेहतर है जो नहरों के दरमियान बसा था और पानी उसकी चारों तरफ था, जिसकी शहर पना दरियाए नील था और जिसकी फसील पानी था? कूश और मिसर उसकी बे इंतहा तवानाई थे, फोत और लोबीम उसके हमायती थे, तो भी वो जलावतन और असीर हुआ, उसके बच्चे सब कूचों में पटक दिए गए और उनके शुरफा पर कुर्रा डाला गया और उसके सब बुजुर्ग जंजीरों से जकड़े गए। तू भी मस्त होकर अपने आप को छुपाएगा और दुश्मन के सामने से पनाह ढूंढेगा। तेरे सब किले अंजीर के दरख्तों की मानिंद हैं, जिस पर पहले पक्के फल लगे हों, जिसको अगर कोई हिलाए तो वो खाने वाले के मुंह में गिर पड़े। देख, तेरे अंदर तेरे मर्द औरतें बन गए, तेरी मुमलकत के फाटक तेरे दुश्मनों के सामने खुले हैं, आग तेरे अड़बंगों को खा गई। तू अपने मुहासरा के वक्त के लिए पानी भर ले और अपने कलों को मजबूत कर, गढ़े में उतर कर मिट्टी तैयार कर और ईंट का सांचा हाथ में ले, वहां आग तुझे खा जाएगी, तलवार तुझे काट डालेगी, वो टिड्डी की तरह तुझे चट कर जाएगी, अगरचे तू अपने आप को चट कर जाने वाली टिड्डियों की मानिंद फरावान करे और फौजे मलक की मानिंद बेशुमार हो जाए। तूने अपने सौदागरों को आसमान के सितारों से ज्यादा फरावान किया, चट कर जाने वाली टिड्डी खराब करके उड़ जाती है। तेरे उमरा मलक और तेरे सरदार टिड्डियों का हजूम है, जो सर्दी के वक्त झाड़ियों में रहती हैं और जब आफताब निकलता है तो उड़ जाती हैं और उनका मकान कोई नहीं जानता। ऐ शाह असूर, तेरे चरवाहे सो गए, तेरे सरदार लेट गए, तेरी रियाया पहाड़ों पर परागंदा हो गई और उसको फराहम करने वाला कोई नहीं। तेरी शाइस्तगी ला इलाज है, तेरा जख्म कारी है, तेरा हाल सुनकर सब ताली बजाएंगे, क्योंकि कौन है जिस पर हमेशा तेरी शरारत का बाज ना था।